सेकंड नंबर पे फ्रिज आता है हमारा LG का 185 लीटर का 5 स्टार। दोस्तों इसमें स्मार्ट इन्वर्टर है, कंप्रेसर है और ये फास्ट आईसी मेकिंग है, बेस्ट स्टार्ट वेट डोर है दोस्तों ये सिंगल डोर फ्रिज है। LG दोस्तों बेस्ट हर चीज बनाता है। दोस्तों ये फ्रिज देखा जाए तो 3 से 4 फैमिली तक चल सकता है, मतलब आपकी 4 की फैमिली रही तो बहुत बढ़िया फ्रिज है आपके वास्ते, क्योंकि आपके चारों के वास्ते बेस्ट रहेगा। और दोस्तों इसकी 1 ईयर्स आपको प्रोडक्ट गारंटी आती है और 10 ईयर्स कंप्रेसर गारंटी आती है। दोस्तों इसकी साल की यूनिट की बात करें तो आप दोस्तों यूनिट गिर सकते हैं दोस्तों 131, मतलब 131 साल की यूनिट गिर सकते हैं आपको। मतलब ये बहुत बढ़िया है कि 131 गिर रहे हैं आपकी यूनिट।